दोस्तों, गुरु रास्ता में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपको बता रहा हूँ चाइल्ड इन्वायरमेंट के बारे में, जो हमें किट मिली है सीएलसी की, जो हमें दिया गया है डीओटी की तरफ से। तो आज में हम इनकी अनबॉक्सिंग करेंगे, उसमें देखेंगे क्या क्या इस बॉक्स में दिया गया है। ये बॉक्स है, इस तरह का बॉक्स हमें मिला है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। खोलने के बाद हम बताएंगे इसमें क्या क्या डिवाइस हमें दिए गए हैं बच्चों के आधार कार्ड बनाने के लिए। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, यहाँ पे 3 बॉक्स दिए गए हैं। सबसे पहले है यहाँ पे ये बॉक्स, जो है टैबलेट का बॉक्स है। इसके अंदर से हम देखेंगे, देखिए इसके अंदर टैबलेट दिया गया है, जिससे हमें बच्चों का आधार कार्ड बनाना है। इसमें कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड किए हुए हैं, जिससे बच्चों के आधार कार्ड हम बना सकते हैं, ठीक है। इसके साथ हमें दिया गया है डिवाइस दिया गया है फिंगर लगाने के लिए। इस डिवाइस में देखते हैं कौन सा डिवाइस है। डिवाइस है ये मंत्रा का डिवाइस दिया गया है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमें ये क्या है, ये है थर्मल प्रिंटर है। इससे आप प्रिंट निकाल सकते हैं। अभी ये ऑप्शन मेरे ख्याल से चालू नहीं हुआ है। आप जो बच्चों का आधार कार्ड बनाने के बाद प्रिंट निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये हमें दिया गया है सीएलसी टैबलेट, जो हमें बच्चों के आधार कार्ड इससे बनाना है। तो ठीक है दोस्तों, आगे का वीडियो में हम आपको बहुत जल्द बना के बताएंगे कैसे आधार कार्ड का चाइल्ड इन्वायरमेंट बच्चों का आधार कार्ड बना सकते हैं। धन्यवाद।